हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप सब ठीक होंगे। दिस इज़ माय स्कूटी राइड व्हेन आई वाज एट होम टाउन। बहुत दिनों बाद मैं थोड़ा सा बाहर निकली थी, जस्ट टू फ्रेशन आउट माई सेल्फ विद दिस नेचर। जैसे कि आप देख सकते हैं कि द रोड इज़ वेरी स्मूथ एंड यहाँ पे बहुत ही शांत और माहौल बना रहता है। वैसे ये आर्मी कैंटोनमेंट के अंदर है तो इट्स वेरी ऑर्गेनाइज्ड, ग्रीनरी। ओके, तो आप देख सकते हैं दिस आर द फ्यू प्लेकार्ड्स व्हिच आई हैव टेकन पिक्चर। वेरी नाइस, वेरी इम्प्रेसिव। और यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे स्टैचूज वगैरह बने हैं, मेमोरीज बने हैं। दैन यू कैन सी द स्ट्रक्चर्स ओवर देयर। ओके, हैव अ गुड डे।